अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मेरे पास 18 मई हो चुका है 2023। तो अभी रात को ढेर सारी आंधी चली है। जो मेरे दूसरे पोर्ट्स हैं ना, अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये भी तकरीबन रोटेट हो चुके थे अपनी जगह से, जिनके साथ मैंने कुर्सियां नहीं रखी हुई थी। और एक ये भी था, ठीक है। ये ओलिव का हमारा पौधा भी काफ़ी बड़ा हो चुका है, ठीक है। तो रात को बहुत तेज़ जो है आंधी चली है, जिसकी वजह से ये गिरा है और ये टूट चुका है। तो आज हम इसकी रिपेयर करने वाले हैं। पूरा दिन जो है इसी तरह धूप में पड़ा रहा है, मगर इस तरह पौधों को कुछ नहीं होता, क्योंकि उनकी जड़ें दूसरी तरफ भी बहुत ज़्यादा होती हैं। जिस तरह आपको ये नज़र आ रही हैं ना, तो ये इतनी ही उस तरफ भी हैं। तो इससे हमें ये भी पता चलता है कि हमारा पौधा जो है उसकी रूट बाउंडिंग किस कदर हो चुकी है। तो भरे पौधों को तो इतना नुकसान नहीं होता, इनकी जड़ें नीचे से निकल आती हैं, मगर कुछ छोटा गमला अगर हो तो उसमें ये पौधे मर भी सकते हैं। बहरहाल वो एक अलग टॉपिक है। तो आज हम इसकी करने वाले हैं रिपेयर, ठीक है। तो सीमेंट मेरे पास घर में पड़ा हुआ था, ये शुक्र है। अब इसका गमला जो है इसको हमने जोड़ना है, ठीक है। और वो जो है हम कैसे जोड़ेंगे वो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला। तो ये डाई रिपेयर वाली वीडियो होने वाली है, ठीक है। तो सिंपल मैं सीमेंट यूज़ करूँगा, मगर उससे पहले हम पौधे को पानी देंगे, ठीक है, ताकि इसमें ज़रा नमी आ जाए। इसके गमले में पानी छिड़केंगे, उसके बाद हम सीमेंट बना के उसे अटैच करते जाएंगे। तो ये 1 से 2 दिन में हमारा गमला पूरा होगा। हम ऐसे नहीं कर सकते कि एक ही दिन में हम इसे कंप्लीट कर लें। अगर आपने करना है तो आपको ढेर सारी वायर चाहिए होगी, जो आप बाद में उसके इर्द गिर्द लपेटते जाएंगे, जिस तरह आप एक स्टेप ऊपर आते जाएंगे। तो मैं कोशिश करता हूँ कि हम आज ही इसे मुकम्मल कर लें, क्योंकि गर्मियों के दिन हैं। तो इतनी अभी गुंजाइश नहीं है कि हम इसे 2 से 3 दिन लगा सकें। तो चलें, फ़िलहाल मैं थोड़ी इसकी जड़ें पहले काट लूँगा, हल्की हल्की सी, ताकि जो इसकी रूट बाउंडिंग हुई है, चलें इसी बहाने वो भी सेट हो जाए। तो चलें हम वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों मैं ना इसको ना पहले अब सीमेंट कर लेता हूँ, ठीक है, फिर उसके बाद आपके साथ शेयर करता हूँ। अच्छा तो दोस्तों 15 मिनट हो गए हैं, मैंने इसको जोड़ लिया है, ठीक है, और मैंने तकरीबन 1 से 1.5 इंच मोटा सीमेंट जो है इसके ऊपर किया, क्योंकि जब आप दोबारा गमला बंद करते हैं तो जो उसकी है ना सही फिटिंग वो नहीं हो पाती, क्योंकि आई थिंक मिट्टी थोड़ी खुश्क होती है तो वो बाहर को आती है, तो वो गमला सही अंदर हो नहीं पाता। तो ज़रा एक हल्का सा स्लाइटली उसमें थोड़ा फ़र्क रहता है, जो कि हमें फिर सीमेंट से बंद करना पड़ता है। तो इस वक्त ये गमला कहते हैं इसे बी पेयर गमला, तो थोड़ा रिपेयर होता। तो मैंने थोड़ा साइड पे रख के पूरी एक पट्टी में ऊपर सीमेंट लगा दिया ताकि इसका एक कड़ा जो है वो सेट रहे। उसके बाद मैंने नीचे जहाँ जहाँ इसकी त्रेलें आई थी, जहाँ से टूटा था, वहाँ पे मैंने सीमेंट लगा दिया। और एक मैंने कांडी रख दी है सपोर्ट के लिए, गमला रखा हुआ पहले ही, और ये भी रख दी है लकड़ी, और थोड़ा सीमेंट डाल दिया ताकि टेम्परेरी अपनी जगह पे फिट रहे। उसके अलावा मैंने दोस्तों अपना एक और गमला टूटा हुआ था, ठीक है, उसको भी मैंने जोड़ने के लिए रख दिया है, ठीक है। वो तकरीबन इसके 4 से 5 हिस्से हुए थे, जो कि अब आके मैंने तकरीबन 4 हिस्से इसके जोड़ दिए। अभी ये गमला पीछे से अभी भी खाली है। तो मैंने उसके दोनों तरफ ही सीमेंट जो है लगा दिया है। तो उसके कुछ पीसीज मेरे पास भी और भी पड़े हैं, वो हम बाद में जोड़ेंगे। मगर बहरहाल मेरा बताने का मकसद ये था दोस्तों कि ये देखें धूप छन के आ रही है इधर से। हमारे जो पौधे हैं इस तरह जो टूट जाते हैं उनको हमने किस तरह जोड़ना है। अभी स्लाइटली इस तरफ से इसको भी सीमेंट लगना बाकी है, सीमेंट ख़त्म हो चुका था, और ना मैं अभी उधर लगाना चाह रहा था, क्योंकि पहले एक तरफ से पक्का हो जाए, फिर हम इसके अच्छी तरह से जहाँ जहाँ से बाकी रह गया वहाँ से बंद कर लेंगे। तो मिट्टी में पानी मैंने पहले ही दे दिया था ताकि अंदर नमी रहे, और वो पानी जो है ये गमला अगर सीमेंट को चाहिए तो वहाँ से पीता रहे और अच्छी तरह पक्का हो जाए, ठीक है। अभी मैं इसको मज़ीद थोड़ा पानी दे दूँगा, इतना कि मिट्टी हल्की सी गीली हो जाए, ताकि जो उसकी नमी अंदर से है वो सीमेंट लेता रहे। तो दोस्तों ये था हमने अपने कैसे पौधे को रिपेयर करना है, ठीक है। गमला अगर आपके घर है, बड़ा गमला है, वो टूट गया तो आपने उसे शिफ्ट नहीं करना, आप उसको जोड़ लेंगे। तो अगर तो वीडियो पसंद आई है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखें। मैं चलता हूँ, मुझे दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़। और हाँ दोस्तों, ये जो है तरीका, इससे आपके बहुत से पैसे बच भी जाएंगे, क्योंकि अब आजकल मार्केट में ये गमला तकरीबन 4 से 500 रुपये का आ रहा है, जबकि हमारे 20 या 30 रुपये के सीमेंट से ही ये जुड़ गया है।